अनहद बाजा यानी 5 तत्वों की धुन जो अंदर से आती है वो जम का थाना है। अनहद बाजा जम का थाना, पांचों तत्व करें घमसाना। अनहद बाजा बिधि बिधि बाजे, सार शब्द न्यारी धुन गाजे। समझ लो, कोई सुनता है गुरु ज्ञानी, गगन में आवाज होती झीनी झीनी। समझ लो, ऊपर से आएगा, वो आवाज उसे ऊपर से आएगी और उस आवाज का वो प्रचार करेगा, उस आवाज को बताएंगे। फिर 5 नामों से किसी की मुक्ति नहीं होगी। बाबा जय गुरुदेव ने सीधे बोल दिया साफ शब्दों में कि ना तो 5 शब्दों से किसी की मुक्ति होगी और ना ही जय गुरुदेव नाम से किसी की मुक्ति होगी। क्योंकि जय गुरुदेव के कुछ चेले ऐसे हैं जो गुरु बन के बैठे हैं और उन्होंने 5 नाम देना छोड़ दिया है। अब वो केवल जय गुरुदेव ये नाम देते हैं संत भक्तों को और भरमाते हैं कि इसी नाम से मुक्ति हो जाएगी। लेकिन बाबा जय गुरुदेव ने उनका भी खेल पहले ही खत्म कर दिया था। 1980 में बाबा जय गुरुदेव ने यह बोल दिया था कि तुम्हारी ना तो 5 नामों से मुक्ति होगी ना ही जय गुरुदेव नाम से। लेकिन वो हमेशा ये भी कहते रहे कि जय गुरुदेव नाम प्रभु का। सोचो, जिस जय गुरुदेव नाम प्रभु का जिसकी महिमा वो गाते थे, उस नाम से भी तुम्हारी मुक्ति नहीं होगी। वो नाम भी तुम्हारे काम नहीं आ पाएगा। कब? जब वो महात्मा आएगा। वो किसी अपने चेले की बात नहीं कर रहे थे कि मेरा चेला आएगा, क्योंकि अगर बाबा जय गुरुदेव का चेला आता तो वो 5 नाम ही देता, क्योंकि बाबा जय गुरुदेव 5 नाम दे रहे थे। लेकिन बाबा जय गुरुदेव ने बिल्कुल खारिज कर दिया इसको कि मेरा चेला नहीं आएगा, बल्कि अपने सारे चेलों को हिदायत दी थी कि कोई भी चेला गुरु ना बने। इसीलिए बाबा जय गुरुदेव ने अपने जाने से पहले किसी भी चेले के नाम पे वसीयत नहीं करी। जो दुनिया का भविष्य बता के चले गए, वो अपनी गद्दी का भविष्य क्यों नहीं बता पाए कि मेरे बाद कौन बैठेगा? क्यों उसका नाम नहीं बताया? इसीलिए नाम नहीं बताया कि अगर मेरा चेला गद्दी पे बैठ गया तो वो कहीं ना कहीं उस आने वाले महात्मा से वैर विरोध करेगा, माया के वशीभूत होकर। क्योंकि अगर मेरा चेला गद्दी पे बैठ गया तो जितनी मेरी माया है सब उसको अपनी लगने लग जाएगी। क्योंकि आजकल यही चल रहा है, जो गद्दी पे बैठ जाता है वो सोचता है ये पूरा आश्रम मेरा है, ये पूरी माया मेरी है, ये सारी गाड़ियां बाड़ियां ये सब मेरी हैं। और वो अहंकार में, लालच में फंस जाता है। आज बाबा जय गुरुदेव की 20 गद्दियां चल रही हैं, 20 से भी ज्यादा। एक पंथ को 20 पंथों में बांट दिया गया। किस कारण? ये सब माया का खेल है, सब पैसा लेन देन का खेल है। सब चाहते हैं मैं गद्दी पे बैठूं, सारा ऐशो आराम का सामान मेरा हो जाए। अगर बाबा जय गुरुदेव एक झोपड़ी में रह के चले जाते, एक झोपड़ी में बैठ के सत्संग करके चले जाते, एक भी ना झगड़ा करता कि मैं बैठूंगा झोपड़ी में। सबको महल चाहिए, सबको महल चाहिए। तो बाबा जय गुरुदेव ने अपने पंथ का खात्मा, क्योंकि सारे पंथों का खात्मा होना था। कबीर साहब कह रहे हैं ना, 13वें पंथ हम ही चले आए, सब पंथ मेट के एक पंथ चलाएं। कबीर साहब कह रहे हैं कि एक पंथ चलाऊंगा, सारे पंथों को एक कर दूंगा, तो बाबा जय गुरुदेव अलग पंथ कैसे चल सकता है? इसीलिए बाबा जय गुरुदेव ने, क्योंकि परमात्मा ने उनको सोझी दी, उनको भविष्य दिखाया, इसलिए उन्होंने बताया कि मेरे पंथ में भी कोई गुरु नहीं बनेगा, बल्कि ये जो 5 नाम मैं दे रहा हूं इससे किसी की मुक्ति नहीं होगी। ये प्रमाणित है, लिखित प्रमाण है बाबा जय गुरुदेव का, जो मैं अपने शॉर्ट्स में डालता रहता हूं, उसको जरूर देखें और बाबा जय गुरुदेव के शिष्यों तक ये जरूर पहुंचाएं, ताकि जिस भविष्यवाणी को बाबा जय गुरुदेव ने बोला, उन शिष्यों के लिए जो उनकी बातों को मानते हैं, उन तक ये ज्ञान पहुंचाओ।
जो उनकी बातों को भी नहीं मानते, हमें वो शिष्य नहीं चाहिए। अरे जो अपने गुरु की ना मानेंगे वो हमारी क्या मानेंगे? बताओ। जो अपने गुरु की ना माने वो हमारे गुरु की क्या मानेंगे? हमारे शब्द गुरु की क्या मानेंगे वो? तो भाई उसको जानो जिसके बारे में जय गुरुदेव ने बताया कि वो महात्मा जब आएंगे तो उनको ऊपर से आवाज आएगी। ऊपर से आवाज आएगी यानी वो आवाजें नहीं आएंगी जो हम सुनते रहे, सुनवाते रहे 5 नाम की, कि कानों में उंगलियां डलवा के इन 5 नामों को सुनवाते रहे। ये आवाज ऊपर से नहीं, ये अंदर से आती है। 5 नाम की आवाज, 5 शब्द धुनों की आवाज, अनहद नाद की आवाज काया के अंदर से आती है। लेकिन बाबा जय गुरुदेव ने बोला कि जो भविष्य में महात्मा आएंगे, अपनी बात नहीं कर रहे हैं और ना ही अपने किसी चेले की बात कर रहे हैं कि मेरे पंथ में कोई आएगा। वो कह रहे हैं जब वो महात्मा आएंगे तो उन्हें ऊपर से आवाज आएगी। ऊपर से आवाज क्यों आएगी? क्योंकि परमात्मा ऊपर ही है, 7वें आसमान पे बैठा है वो। आसमान से आवाज आएगी। समझ लो, गगन मंडल में सेज पिया की मिलना कैसे होए, ऐरी मेरा दर्द न जाने कोई। और ये परमात्मा को काया के अंदर बताते रहे सारे गुरु लोग। काया के अंदर नहीं है परमात्मा मेरे भाई, गगन मंडल में है सेज पिया की। इसी को मुसलमान फकीरों ने 7वां आसमान बोला कि 7वें आसमान पे सिंहासन लगाए मालिक का। तो आवाज कहां से आएगी? ऊपर से। वो बांगे इलाही कहां से आएगी? ऊपर से। वो अजान कहां से आएगी? ऊपर से। तो उन्होंने बिल्कुल क्लियर बोल दिया कि जब वो महात्मा आएंगे उनको आवाज ऊपर से आएगी। और जो अंदर से आवाज आ रही है वो किसकी आवाज है? वही काल निरंजन की आवाज है। कानों को बंद करके जो आवाज सुनते हो वो शब्द धुन काल निरंजन की है। आंखें बंद करके जो ज्योति प्रकाश देखते हो यहां मन निरंजन है। वो वही तुम्हें आगे से आगे जाके अनेक प्रकाशों में उलझाता है, अनेक प्रकार के लोक दिखाता है, अनेक प्रकार का माया जाल बुन के तुम्हें उसमें उलझाता है। यहां तक कि गुरु को भी नहीं बख्शता। गुरु के रूप में आके चेलों को दर्शन देता है, गुरु को भी उसके गुरु के रूप में आके दर्शन देता है। गुरु भी फंसा, चेला भी फंसा। इसी को साहिब ने बोला अनहद बाजा, यानी 5 तत्वों की धुन जो अंदर से आती है वो जम का थाना है। अनहद बाजा जम का थाना, 5 तत्व करें घमसाना। अनहद बाजा बिधि बिधि बाजे, सार शब्द न्यारी धुन गाजे। समझ लो, कोई सुनता है गुरु ज्ञानी, गगन में आवाज होती झीनी झीनी। समझ लो, झीनी झीनी इसलिए बोला क्योंकि वो आवाज यहां नहीं सुन रही है, लेकिन जब वहां पहुंचोगे तो क्या होगा? तो क्या कहते हैं? नाम अखंड और सब खंडा, सार शब्द गरजे बरमंडा। वो गर्जना करेगा और ऐसी गर्जना करेगा हिला के रख देगा। तब तुम्हें तुम्हारा स्वरूप प्राप्त होगा। तब तुम जान पाओगे कि आखिर तुम हो क्या। तब तुम अपने आप को ये काया माया नहीं मानोगे, तुम अपने आप को शरीर नहीं मानोगे। ये चेहरा तुम्हें तुम्हारा चेहरा लगेगा ही नहीं। जब तुम अपने आप को पहचान जाओगे कि तुम शरीर नहीं हो, तुम गुरु को भी शरीर नहीं मानोगे। लेकिन अगर तुम खुद को नहीं जान पाए तो पक्का तुम्हें ये चेहरा कभी अपना और कभी यही चेहरा अपने गुरु का लगने लग जाएगा। यानी ये 5 तत्वों का चेहरा ये नाश करेगा तुम्हारा। समझ लो। तो इसलिए उसको जानो जो इन 5 तत्वों से परे है। उसको जानो जो आने वाला महात्मा
जिसका भेद बताएगा, उस एक नाम का। एक जय गुरुदेव के बाबा के शिष्य का फोन आया, तो बहस करते हुए कहता, देखो उस पे लिखा है उस वाणी में कि 5 नाम की भी पूजा होगी। मन बड़ा शैतान है, क्योंकि उसके अंदर जो मन बैठा है वो इस बात को मानने को तैयार ही नहीं है कि 5 नाम छूट जाएं। रिकॉर्डिंग डालूंगा मैं, आप खुद सुनना। कह रहा है, देखो हमने भविष्यवाणी पढ़ी है बाबा जय गुरुदेव की, उसमें लिखा है कि 5 नाम की तो पूजा होती रहेगी संसार में। अरे भाई, पूजा होती रहेगी संसार में, बिल्कुल सही लिखा है, पूजा होती रहेगी, लेकिन वो आने वाला महात्मा पूजा नहीं करवाएगा। अरे जो हमसे नाम नहीं लेगा वो पूजा ही करेगा 5 नाम की, होती रहेगी। जो अज्ञानी जीव हैं करते रहेंगे वो पूजा 5 नाम की। ये सांकेतिक ज्ञान बताया उन्होंने कि 5 नाम की पूजा तो होती रहेगी, लेकिन मुक्ति नहीं होगी। यानी तुम नाम तो जपते रह जाओगे बाबा जय गुरुदेव के, ओंकार रारंकार सोहंग सतनाम निरंजन, लेकिन तुम्हारी मुक्ति नहीं होगी। मुक्ति किससे होगी? मुक्ति उस एक नाम से होगी जो ऊपर से आएगा, समझे? इन 5 नामों से नहीं होगी, ना ही जय गुरुदेव नाम से मुक्ति होगी। बिल्कुल क्लियर, बिल्कुल क्लियर लिखा है उस गुरबाणी में, बाबा जय गुरुदेव की भविष्यवाणी में। और ये बाबा रामपाल ये अपने ऊपर फिट करता रहा, कौन से एंगल से एक नाम देगा ये, कौन से एंगल से एक नाम दे रहा है? ये तो दुनिया भर के नाम पकड़ा रहा है। सत सुकृत अविगत कबीर ओम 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 ओम, ओम भी एक बार नहीं कह रहा, 4 बार जपो। कलिंग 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 कलिंग, बताओ। हरिंग हरिंग हरिंग, बताओ। अरे निकल जाओ इसके जाल से, निकल जाओ। बाबा रामपाल के चेलों, तुम्हें मूर्ख बना दिया इसने। वो महात्मा, आने वाले महात्मा आएंगे और क्या करेंगे? एक नाम, एक भाषा और एक झंडे का प्रचार करेंगे। वो बता दो तुम कहां एक नाम लेके चल रहे हो? तुमने तो गणेश जी ना छोड़ा, महेश जी ना छोड़ा, ब्रह्मा जी ना छोड़ा, विष्णु जी ना छोड़ा, अरे तुमने काल भगवान ना छोड़ा, अक्षर पुरुष ना छोड़ा, तुमने सभी के नाम जपवा दिए। ये काल का दूत है, ये हंस मुनि दूत है, 12वें पंथ का हंस मुनि दूत है, और ये यहां जीवों को भरमाने के लिए आया है। ये जीवों को 52 अक्षरों में जोड़ने के लिए आया है। बाणी गाता फिरता है, क्या गाता है? 52 अक्षर लेख राम रंग होरी हो, और वो आखिर या में ना ही राम रंग होरी हो। और देता क्या है? सब 52 अक्षर। तो जो आने वाले महात्मा है वो एक नाम देंगे, एक भाषा का प्रचार करेंगे, अलग अलग भाषाओं के नाम नहीं, एक भाषा। वो जब नाम दीक्षा मिलेगी तब भाषा समझ में आएगी तुम्हें। एक नाम, एक भाषा, एक झंडा। कौन सा झंडा? सतनाम का झंडा। सतनाम का झंडा होगा। बाबा रेणुचा में जो आश्रम है बाबा जी का, बाबा रामदेव रेणुचा वाले, उनकी भविष्यवाणियां पढ़ो। उन्होंने साफ बोला कि जो आने वाला समय होगा वो एक झंडा यानी सतनाम का झंडा होगा। वो एक झंडे की महिमा गाएगा और सब सतनाम से पार होंगे। बाबा रामपाल तो सतनाम से पार करवा ही नहीं रहा है। ये तो कह रहा है सतनाम काल और अक्षर पुरुष के नाम है, इन दोनों के नाम जपोगे मुक्त नहीं हो पाओगे। और बाबा रामदेव रेणुचा वाले कह रहे हैं कि सतनाम से तुम्हारी मुक्ति होगी। कबीर साहब की वाणी कह रही है सतनाम से तुम्हारी मुक्ति होगी। सत्य नाम को सिमर के तर गए पतित अनेक, यानी पतित
नीच से भी नीच, पापी से भी पापी, अधर्मी से भी अधर्मी सतनाम को सिमर के पार हो जाएंगे। और ये कह रहे हैं सतनाम के बाद सारनाम दूंगा, फिर सारनाम के बाद सार शब्द दूंगा। 1 लाख रुपए का तुम पाठ संकल्प करोगे, उसके बाद तुम्हारी मुक्ति होगी। बताओ। और अब तो इन्होंने LIC स्कीम चला दी है। कह रहे हैं अगर तुम्हारे पास पैसा नहीं है, कोई बेचारा गरीब है, किसान है, या बेचारा गरीब है, कोई जूते गांठ रहा है, नहीं है 1 लाख रुपए उसके पास, तो कहते कर्जा ले लो। तुम कर्जा ले लो और उसके बाद 1000-1000 रुपए किश्त बांध लो। 100 महीनों में 1 लाख पूरा हो जाएगा। अब इन 100 महीनों के अंदर अगर वो भगत मर गया तो क्या उसकी मुक्ति हो जाएगी? कर्जा लेके मरेगा, गधा और बैल बन के आएगा इस संसार में। समझ लो, संत कभी भक्ति में कर्जा नहीं चढ़ाते किसी के ऊपर। यथाशक्ति तथा भक्ति। समझ लो। तो जब तक तुम्हें यह समझ में नहीं आया कि भक्ति में पैसे का कोई रोल ही नहीं है, कि पैसा दोगे तो भक्ति कर पाओगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। संतों ने फ्री में वाणियां लिख के दी, हमें फ्री में ग्रंथ लिख के गए, और हम उन ग्रंथों को पढ़ पढ़ के, पाठ करवा करवा के पैसा कमाने में लगे हैं। शर्म आनी चाहिए। कबीर साहब ने बीजक फ्री में दिया हमें, और हमारे ही पंथ के ऐसे निकम्मे साधु हैं। ये डिस्ट्रिक्ट औरैया, डिस्ट्रिक्ट जालौन, डिस्ट्रिक्ट इटावा, ये डिस्ट्रिक्ट उरई, और ये फर्रुखाबाद, और ये जहां इत्र बहुत चलता है कन्नौज, यहां के ऐसे निकम्मे साधु हैं, मदन पंथी, मदन साहिब के पंथ में जुड़े हुए हैं, और गीता गा गा के, डांस कर करके, नाच नाच के पूरी रात, और नचनिया भी नचा देते हैं कई जगह। तो ये बीजक का पाठ कर रहे हैं। शर्म आनी चाहिए इनको। हमारे पंथ से जुड़े हुए हैं, बढ़ैया का नाम लेके बातें करते हैं। मुझे बता दो कब किसी बढ़ैया के महात्मा ने बीजक का पाठ कराया हो? बढ़ैया में रहने वाले संत, एक भी संत का नाम बता दो जिसने कभी बीजक का पाठ किया हो तुम्हारे घर आके, पूरी रात हारमोनियम बजा के। अरे निकम्मो, सुधर जाओ। तुमने ये जो गवैयों वाला काम शुरू कर दिया है, ये नोट कमाने वाला काम शुरू कर दिया है बीजक के पाठ के ऊपर, ये तुम्हें हिसाब देना पड़ेगा इसका। समझ लो। बिना